हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल में साहिल स्टडी। आज हम पोएट्री का तीसरा लेक्चर, पोएट्री का तीसरा चैप्टर द वॉइस ऑफ द रेन लेकर आया हूँ। इसका पहला लेक्चर, तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं। द वॉइस ऑफ द रेन, वर्षा की आवाज़। इसके कवि हैं वाल्ट व्हिटमैन हैं। अब अबाउट द पोएम के बारे में पढ़ लेते हैं, अबाउट द पोएट के बारे में। वाल्ट व्हिटमैन Walt Whitman was an American poet. Walt Whitman अमेरिका के कवि थे। वह he was a patriot, वह देशभक्त थे। He was born in 13th May 1819। उनका जन्म 31 मई 1819 में हुआ था। He was a famous teacher. He was a famous teacher among his student. Among his student, केवल स्टूडेंट की होता है, विद्यार्थियों के बीच ये प्रसिद्ध टीचर थे। टीचर मीन्स शिक्षक। ही वॉज अ जर्नलिस्ट आल्सो, ये पत्रकार भी थे। ही लेफ्ट द वर्ल्ड ऑन 20th मार्च 1892 फॉर हेवन। यह संसार को छोड़कर 26 मार्च 1892 में स्वर्ग को सिधारे। अबाउट द पोएम, पोएम के बारे में पढ़ लेते हैं। इन द पोएम, इस कविता में रेन वर्षा एंड म्यूजिक, म्यूजिक मीन्स होता है गाना, गीत, और कंपेयर्ड ईच अदर, एक दूसरे के तुलनात्मक है। बोथ ऑफ देम, दोनों राइज फ्रॉम दियर सोर्स, उद्भव के स्रोत हैं। हेल्प द वर्ल्ड, संसार की सहायता करते हैं। दे कम बैक टू दियर सोर्स टू मेक देम ब्यूटीफुल एंड प्योर। ब्यूटीफुल मीन्स होता है सुंदर, प्योर मीन्स शुद्ध। दे मीन्स ये, कम बैक टू दियर सोर्स, ये वापस आ जाते हैं स्रोत के, सोर्स टू मेक, स्रोत को बनाने के लिए, ब्यूटीफुल सुंदर और शुद्ध बनाने के लिए। अब इसका टेक्स्ट पहला देख लेते हैं। एंड हु आर्ट दाउ, हु एंड मीन्स और, हु मीन्स कौन, आर्ट मीन्स होता है आर मीन्स होम, दो मीन्स यू। तुम कौन, सैड आई, मैंने कहा, बौछार से, सावर मीन्स बौछार से। टू द सॉफ्ट फॉलिंग पर, धीरे धीरे गिरती हुई वर्षा से मैंने कहा। विच स्टेंस टू टेल, विचित्र बात यह है कि उसने मुझसे कहा, गेव मी आंसर, उत्तर दिया, और हर ट्रांसलेट, जिसका यथार्थ यह था, जो उसमें सेकंड टेक्स्ट में आपको बताया जाएगा। सेकंड टेक्स्ट देख लेते हैं। आई एम द पोएम ऑफ अर्थ, मैं पोएम इस कविता ऑफ अर्थ, पृथ्वी की कविता हूँ। सैड द वॉइस ऑफ द रेन, यह आवाज़ वर्षा की थी। वर्षा जी ने जो उत्तर दिया, जो ओवरऑल टेक्स्ट के द्वारा पूछा गया है, जिसमें उत्तर दिया जा रहा है वर्षा के द्वारा।
इटर्नल, इटर्नल, इटर्नल मीन्स होता है अनंत, विस्तार। आई राइस, राइस मीन्स होता है उद्भव, उगना। इम्पैल्पेबल, इम्पैबल, इम्पैल्पेबल मीन्स होता है न समझने योग्य। आउट ऑफ द लैंड, लैंड मीन्स होता है पृथ्वी। एंड द बॉटमलेस मीन्स होता है अथाह, सी मीन्स समुद्र, अथाह समुद्र। इंटर द राइस, मैं पृथ्वी और समुद्र से लगातार स्पर्शातीत, इंटर मीन्स स्पर्शातीत उठती हूँ, राइज मीन्स उठना। अपवर्ड, ऊपर की ओर। हेवन, स्वर्ग, वह ऊपर की ओर जाती है। वेंस, जहाँ, जहाँ पर। वैग्युअली, वैग्युअली मीन्स होता है धुंधली। फॉर्म्ड, प्रतीत हो रही थी, रूप धारण की हुई थी। ऑल टुगेदर, सभी, पूर्णतया। ऑल टुगेदर मीन्स पूर्णतया। चेंज, परिवर्तित हो चुकी थी, बदल जाता है। एंड येट द सेम, किंतु मैं वही हूँ। जहाँ पर मैं धुंधला रूप धारण कर लेती हूँ, पूर्ण रूपतः बदल जाता है, किंतु मैं वही हूँ। थैंक यू दोस्तों। अगले टेक्स्ट में आपको तीसरा कराया जाए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट में बताएं कैसा लगा।